तो गाइस फ्री फायर के अंदर आने वाला है रेलवे स्टेशन में एडवांस सर्वर खेल रहा था, तो मैंने ऊपर से देखा कि ये नीचे क्या है। मैं नीचे आया तो यहाँ पर टाइमिंग चल रही थी, मुझे लगा ये टाइमिंग जैसे ही खत्म होती है उसके बाद यहाँ गेट ओपन होगा, मैं उसके अंदर जाऊंगा। पर टाइमिंग खत्म हो गई, पर फिर भी गेट नहीं खुला। मैं पास आया था तब मुझे पता चला कि इसके लिए चाबी चाहिए। अब मैं पूरे गेम में ढूंढता रहा कि चाबी कहाँ पर मिलेगी। और हाँ, मैं आपको बता देता हूँ OB38 अपडेट आने के बाद आपको ये गेम में देखने के लिए मिलेगा। और ये वाली चाबी आपको यहाँ से 800 टोकन से निकालनी पड़ेगी। अब चाबी मुझे यहाँ पर मिल चुकी है। उसके बाद मैं वापस से जाता हूँ उसी जगह पर जो कि रेलवे स्टेशन की तरह दिखाई दे रही है। और यहाँ पर आने के बाद मैं गेट ओपन करता हूँ और उसके अंदर जाता हूँ तो मुझे देखने के लिए मिलता है कि ये तो गन की दुकान है। मतलब फ्री में आप यहाँ से गन ले सकते हो, इधर भी और इस साइड भी पूरी गन रखी हुई है और एमओ यहाँ से ले सकते हो। तो कैसा लगा?